أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد एक बाप अपने बच्चे को बचपन से ही पालता है, उसकी ज़रूरत की चीज़ें बग़ैर मांगे उसे देता है, उसको मांगना नहीं आता, उसको खाना नहीं आता, ज़बरदस्ती उसको खिलाता है, ज़बरदस्ती उसके मुंह में डालता है। उसके दिल में ये ख्वाहिश होती है, अभी ये मासूम बच्चा है, मैं इसको खिला पिला रहा हूँ, कल को जब ये बड़ा होगा इसको चलना फिरना आएगा, ये तोतली ज़ुबान में मुझसे बाबा बाबा कहकर बातें किया करेगा, फिर ये मुझसे मांगेगा, मेरा दिल कितना ही खुश होगा। और अगर वो उसका बेटा जब बड़ा हो जाए, बोलने के काबिल हो जाए, मांगने के काबिल हो जाए, बाप से ना मांगे, बाप से सवाल ना करे, जब तक इसको मांगना नहीं आया तो बाप ने दिया, इसको बोलना नहीं आया बाप इसके मुंह में डालता रहा, जब ये बड़ा हो गया, इस काबिल हो गया कि अपने बाप का शुक्रिया अदा करे, बाबा जब मांगना नहीं आता था तब भी आप खिलाया करते थे, अब मैं मांगने के काबिल हो गया, बाबा मेरी ज़रूरत की ये चीज़ है, ये चीज़ है, मुझे ये ला दो। अगर ये बेटा बाप से ना मांगे और बाहर खड़ा होकर गैरों से मांगना शुरू कर दे और उल्टा ये कहने लग जाए लोगों तुम दो बाबा नहीं देता, तो बाप के दिल पर क्या गुजरेगी। अल्लाह के लिए आला मिसाल बात समझाने के लिए कर रहा हूं। जब तक इसको मांगना नहीं आया, इसके बाबा ने इसे दिया,
اور جب یہ بابا کا شکریہ ادا کرنے کے قابل ہوا اب اپنی زبان سے کہتا ہے لوگو تم دو باپ نہیں دیتا. یہ بات باپ کے لیے بڑی گھٹن اور مشکل بات ہے. اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے عرض کی. اپنے جسموں پر غور کیجئے، اپنے وجود پہ نگاہ دوڑائیے. میں اور آپ پانی کا گندا کترا، میں اور آپ اس پانی کو ماں کے رحم تک پہنچانے والا کون ہے؟ اللہ عز و جل. ماں کے رحم کے اندر خون بنانے والا، لوتھڑا بنانے والا، ہڈیاں بنانے والا، ہڈیوں پر گوشت چڑھانے والا، ثم احسن صورکم، بہترین شکلیں دینے والا، بہترین آنکھیں، خوبصورت چہرہ، چمکتی ہوئی آنکھیں، چمکتے ہوئے بال، یہ سب کچھ عطا کرنے والا کون ہے؟ اللہ عز و جل. ماں کا پیٹ ہے، گندگی ہے، پیشاب ہے، پخانہ ہے، خون ہے. اس گندگی کے اندر اس معصوم سی جان کو کھانا دینے والا، رزق دینے والا اللہ. اور جب یہ بڑا ہو گیا، 9 مہینے کا ہو گیا، اس کو ماں کے پیٹ سے اندھیروں سے نکال کر اس دنیا میں لانے والا اللہ. جب یہ اس دنیا میں آیا، یہ کھانے کے قابل نہ تھا، یہ مرغے اور بکرے اڑانے کے قابل نہ تھا، اس کو اس کی ماں پر کے سینے پر دودھ کی نہریں چلانے والا کون؟ اللہ. اس کو دودھ پینے کا طریقہ بتانے والا کون؟ اللہ عز و جل. جو ماں کے پیٹ میں اس کو رزق دیتا رہا، ماں کے پیٹ میں 9 مہینے اس کا رزق کا بندوبست کرتا رہا، ماں کے پیٹ سے باہر نکالا، باہر نکال کر ماں کی چھاتی پر دودھ کی نہریں چلا دی، اس کو پینے کا ڈھنگ سکھایا، بھوک لگے تو رونے کا ڈھنگ سکھایا، ماں کے دل میں اس کا پیار اور محبت کو ڈالا، اب جب یہ بڑا ہو جاتا ہے، مانگنے کے قابل ہو جاتا ہے، جب اس قابل ہو جائے، اپنے ماتھے کو زمین پہ رکھے، اللہ سے آواز لگا کر کہے اللہ تو پاک ہے، تو خالق ہے، تو مالک ہے، جب مانگنا نہیں آتا تھا اللہ تو نے ماں کے پیٹ میں مجھے رزق دیا، مانگنا نہیں آتا تھا ماں کے پیٹ سے تو نے نکالا، میں نے کسی کا واسطہ نہ دیا، میں نے کسی کی دعائی نہ دی، میں نے کسی پیر فقیر کا نام نہیں لیا، باہر آیا ماں کی چھاتی پہ میرا رزق تو نے چلایا، جب وہ دودھ مجھے منہ میں لینے کا ڈھنگ نہ آیا، چوسنے کا طریقہ تو نے بتایا، اللہ تو بغیر مانگے دیتا رہا، تیرا شکر ہے آج مانگنے کے قابل ہوا ہوں، اللہ اپنے ماتھے کو زمین پہ رکھ کے تجھ سے سوال کرتا ہوں. ہونا تو یہ چاہیے تھا، یہ انسان اپنے اس خالق اور مالک کا شکریہ ادا کرتا، یہ انسان اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوتا کہ اللہ اگر ساری عمر نماز پڑھتے میں گزار دوں، ساری عمر سجدے میں گزار دوں، ساری عمر رکوع میں گزار دوں، ساری عمر قیام میں گزار دوں، اللہ تیری نعمتوں کا شکریہ ادا نہیں ہو سکتا. چاہیے تو یہ تھا، لیکن افسوس اس انسان نے اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے کی بجائے جب بڑا ہو گیا، مانگنے کے قابل ہو گیا، بولنے کے قابل ہو گیا، چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا، بجائے رب کا شکریہ ادا کرنے کے اب کہتا ہے اللہ ساڑیاں نہیں سنتا، انہاں دی نہیں موڑدا، اللہ ہماری نہیں سنتا. ماں کے پیٹ میں تیری کون سنتا رہا؟ ماں کے پیٹ سے باہر نکلا، تو نے کس کا واسطہ اور وسیلہ دیا تھا کہ ربا اب 9 مہینے کا ہو گیا ہوں، باہر کی دنیا دیکھنے کا جی چاہتا ہے، باہر نکال. کس کا واسطہ دیا تھا؟ کس نے تیری فریاد سنی تھی؟ ماں کی چھاتی پر رب دودھ پیدا نہ کرتا تو کس بابے میں طاقت تھی؟ کون تیرے رزق کا بندوبست کرتا رہا؟ اب مانگنے کے قابل ہوا، اب اس اللہ کو نہیں پکارتا، اب اس اللہ سے نہیں مانگتا، اب کہتا ہے ہماری ان کے آگے ان کی
पीर पकड़ना ज़रूरी है, बुज़ुर्ग पकड़ने ज़रूरी हैं, वास्ते ज़रूरी हैं, वसीले ज़रूरी हैं, कोठे पे चढ़ना हो तो सीढ़ी लगानी पड़ती है। अल्लाह अकबर। ज़रा ये तो बताइए, माँ के पेट में आपने और मैंने और सारी कायनात ने रब को किसका वास्ता दिया था? अल्लाह अंधा पैदा ना करना, आंखें सलामत रखना। किसका वास्ता दिया था? रब्बा, लंगड़ा और लूला ना बनाना। वो अल्लाह आपको और मुझे गूंगा और बहरा बना देता, कोई उसको रोकने वाला है? यशा, जो चाहता है कर गुजरता है। हमने किसका वास्ता दिया था? वो अल्लाह की रहमत है जो अपने बंदों को जैसे चाहती है उनकी तख्लीक करती है। लेकिन बंदे, जिस रब ने इज्जत दी, जवानी दी, माल दिया, दौलत दी, हुसन दिया, जिस्म दिया, आज उस रब को पुकारने की बजाय कब्रों और ढेरियों पर गिरे हुए। और दलील क्या देते हैं? कोठे पे चढ़ना है तो सीढ़ी लगानी पड़ती है। जालिम, कोठा हमसे कोई 20 फुट ऊंचा है, इसलिए सीढ़ी लगानी पड़ती है। क्या रब भी 20 फुट दूर है हमसे? क्या रब भी दूर है? वो तो कहता है, इदा सालक इबादी अन्नी फइन्नी करीब। इदा सालक इबादी, ए मुहम्मद अलैहि सलातु वस्सलाम, जब भी मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करें तो सुन लो, इन्नी करीब, मैं उसके करीब हूं, मैं उसकी शहवत से भी करीब हूं। सिर्फ करीब नहीं हूं, उजीबु दावत दाइदा दान, जब कोई पुकारने वाला पुकारता है, कोई पुकारने वाला पुकारता है, रब उसकी पुकार को सुनता भी है, कबूल भी करता है, अता भी कर देता। कोठे पे चढ़ने के लिए सीढ़ी की जरूरत है कि कोठे की छत हमसे कुछ फासले पर है। लेकिन अल्लाह, अल्लाह वो तो पुकारने वालों की पुकार सुनता है। एक और मिसाल देते, नहीं जी आपने तो मानना नहीं है, बादशाह को मिलना हो तो वजीर पकड़ना पड़ता है। सुनिए या नहीं सुनी? मस्जिदों में खड़े होकर, अल्लाह के घर में खड़े होकर, बादशाह को मिलना है वजीर पकड़ना पड़ता है, वजीर को मिलना है अमीर पकड़ना पड़ता है, थानेदार के पास भी जाना हो तो सिपाही पकड़ना पड़ता है। ऐ जालिम, मेरे अल्लाह को एक जाबिर बादशाह के साथ तशबीह दे रहे हो। लैसा कमिस्लिही शै, अल्लाह की तो कोई मानिंद नहीं है, अल्लाह की तो कोई मिसाल नहीं है। बादशाह के पास आइए, जितने शुभात हैं आज हम पेश करेंगे और अल्लाह की तौफीक से बयान भी करेंगे। बादशाह के पास जाने के लिए वजीर पकड़ना पड़ता है, जरूरी है। क्यों? इसलिए कि बादशाह का दरवाजा बंद है। बादशाह का दरवाजा, अपने मुल्कों के बादशाहों को जाकर डायरेक्ट मिल सकते हो आप? नहीं मिल सकते, दरवाजे बंद हैं। है। लेकिन रब का दरवाजा, रब का दरवाजा बोलो, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरे रब का ऐलान है, जब रब रात होती है अपनी बाहों को खोल कर कहता है, ए दिन में गुनाह करने वाले, रात को माफी मांग ले, मैं तेरे दिन के गुनाहों को माफ कर दूंगा। जब दिन चढ़ता है, मालिक फिर बाहें खोलता है, ए रात के अंधेरे में, ए दिन की रोशनी में गुनाह करने वाले, फिर माफी मांग ले, दिन के गुनाह हो या रात के, माफी मांगना तेरा काम है, सारे गुनाहों को माफ कर देना उस गफूर रहीम का काम है। बादशाह के पास जाने के लिए वजीरों की जरूरत है, लेकिन रब के दरबार में जाने के लिए क्यों नहीं है? कि बादशाह के दरवाजे पर गनमैन और बॉडीगार्ड हैं। गनमैन हैं जो आम बंदे को अंदर दाखिल होने नहीं देते। और अल्लाह का दर, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की माफी, अल्लाह का फजल इतना ज्यादा है, बंदा गुनाह करता है, बंदा गुनाह करता है, और अगर वो गुनाह करके अल्लाह से माफी का सवाल कर लेता है, अल्लाह उसके गुनाहों को नेकी बना देता है। बादशाहों के दरवाजे पर तो गनमैन है, लेकिन अल्लाह का दर इतना खुला है। बनी इसराइल का एक शख्स
20 साल अल्लाह की इबादत करता है और खूब इबादत करता है, फिर उसके बाद 20 साल खूब गुनाह करता है, उसके बाद शीशे में देखता है दाढ़ी में चमकते हुए सफ़ेद बाल नज़र आ जाते हैं, अल्लाह को मुखातिब करता है, कहता है मौला मैंने इतने साल तेरी इबादत की, इतने साल तेरी बगावत की, आज मैं अपने गुनाहों से माफ़ी मांग के तौबा करके वापिस आना चाहूँ, तेरी रहमत मुझे कबूल कर लेगी? मुनादी करने वाले ने आवाज लगाई, अहबबतना फअहबबनाक, तूने मोहब्बत की हमने मोहब्बत की, तरकतना वतरकनाक, तूने हमें छोड़ दिया हमने तुझे छोड़ दिया, और इतने सालों के गुनाहों को लेकर आज भी अल्लाह के दरवाजे पर आए, हम सारे गुनाहों को माफ करके तुझे फिर कबूल कर लेंगे। बादशाह के दरवाजे पर गनमैन, अल्लाह की रहमत का दरवाजा खुला हुआ है, बादशाह के पास जाने के लिए मानते हैं वजीर पकड़ना पड़ता है, इसलिए कि बादशाह के दिल में मेरा और आपके लिए कोई मोहब्बत और प्यार नहीं, कोई रहम नहीं है। कौन बंदा हम तीसरी जात के तीसरे मोहल्ले के, वो बादशाह वक्त का हुक्मरान, अब वजीर जाकर उसको हमारे बारे में कुछ कहेगा, उसके दिल में मोहब्बत डालेगा, प्यार डालेगा, अपने को रिश्ते का बहाना करेगा, ये हमारे जानने वाले हमारे अजीज़ो अकारिब, तब जाकर बादशाह सलामत कुछ हमें देंगे। हाय अल्लाह तेरी रहमतों पे कुर्बान जाऊँ, तुमने अल्लाह के साथ बादशाहों को मिलाया, बादशाहों को रब की तशबीह दी और रब को बादशाहों की तशबीह दी, तआलल्लाह अम्मा यकूलून। सुनो, बादशाह के पास वजीर की जरूरत इसलिए के बादशाह के दिल में हमारे लिए रहमत और मोहब्बत, और अल्लाह के लिए इसलिए जरूरत नहीं कि अल्लाह की रहमत अल्लाह की मोहब्बत का तो ये आलम है, मोहम्मद रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जंग का मौका है, एक औरत का बच्चा गुम जाता है, उसको तलाश करती घूमती फिरती है, जब बच्चा मिल जाता है उसको सीने से लगाती है, उसको प्यार करती है, अल्लाह के नबी सहाबा से कहते हैं ऐ मेरे साथियों क्या ये औरत अपने इस मासूम बच्चे को आग में फेंक देगी? कहा सहाबा ने हरगिज नहीं है अल्लाह के नबी, ये इस मासूम को आग में कैसे डाल सकती है जिसके गुम हो जाने पर परेशान हुई, जिसके मिल जाने पर उसको सीने से लगाया। कहा सुनो, इस ये औरत जितनी अपने बच्चे पर मेहरबान है, अल्लाह अपने बंदों पर इससे बढ़कर मेहरबान है। उस अल्लाह की रहमत, अल्लाह ने रहमत के 100 हिस्से किए, एक हिस्सा जमीन पे उतारा, एक हिस्सा जमीन पे उतारा, 99 हिस्से अल्लाह के पास है। अल्लाह अपने बंदों पर उनकी माओ से बढ़कर मेहरबान है, उसके लिए वजीरों की जरूरत, वजीर की जरूरत इसलिए पड़ती है कि बादशाह डर जाया करते हैं वजीरों से, इसकी बात नहीं मानूंगा ये तख्ता उलट देगा, इसकी बात नहीं मानूंगा ये असेंबली के अंदर अदम एतमाद की तहरीक पेश कर देगा, ये कोई साजिश चल जाएगा, उसके डर की वजह से बादशाह अमीर की बात वजीर की बात मान लिया करते हैं। और रब्बी किसी से डरता है? रब्बी किसी से खौफ खाता है? वो अल्लाह उसकी कुव्वत और ताकत का ये आलम, उसकी बेनियाजी का ये आलम, वो कहता है अगर ईसा को, इसकी मां मरियम को, वमन फिल अर्ज जमीआ, और जमीन में जो कुछ भी है सबको उठाकर मैं जहन्नम में डाल दूं तो रब से कोई पूछ ला युसल अम्मा यफ़अल वहुम युसालून, दुनिया वाले अपने रब से पूछ नहीं सकते और रब जिसको चाहता है उठाकर उससे पूछ लेता है। वजीरों की बात, अमीरों की बात, बादशाह के पास सिफारिश के तौर पे इसलिए भी लेकर जानी पड़ती है कि कुछ अपने वजीरों सफीरों की मोहब्बत में मजबूर होकर काम कर देते हैं और रब किसी की मोहब्बत में मजबूर नहीं होता, ना रब किसी से डरता है, ना रब किसी से किसी की मोहब्बत में मजबूर है। वजीर सिफारशी बनाकर बादशाह के पास इसलिए भी ले जाने पड़ते हैं कि बादशाह जब किसी को कुछ अता करता है उसके खजाने में कमी हो जाती है, वो हर किसी को अता
उसके पास भी तो महदूद माल है ना, हर किसी को देगा तो खत्म हो जाएगा। बादशाह के लिए अमीर वजीर की जरूरत है कि उसके खजाने कम हो जाते हैं। और क्या रब के खजाने भी कम होते हैं? मेरा मालिक कहता है, या माशर अल जिन्नी वल इंस, ए इंसानों और जिनो, अगर तुम्हारे अव्वल और आखिर, पहले और पिछले इंसान और जिन एक मैदान में इकट्ठे कर लिए जाएं, फिर जो जिसके दिल में आए वो मांगे, जो चाहे सवाल करे, जो चाहे मांगे, अल्लाह हर किसी को उसकी मांग के मुताबिक झोली भर दे। रब के खजाने में इतनी कमी नहीं आती जितनी सुई को समंदर में डाल के निकाल लो। सुई समंदर में से एक कतरा पानी कम करेगी, रब कायनात को नवाज दे, उसके खजाने में इतनी कमी। वलिल्लाहि खजाइनु समावाति वल अर्द, जमीन आसमान के खजानों का मालिक, गंज बख्श और दाता। कोई जमीन में दफन होने वाला हजमेरी नहीं है, गंज बख्श और दाता अपने अरश पे मुस्तवी सिर्फ अल्लाह है। इसलिए अल्लाह के लिए किसी सफारिश की जरूरत, किसी अमीर और वजीर की जरूरत नहीं होती। अगर फिर भी मान लिया जाए कि नहीं, इन बुजुर्गों को पुकारना जरूरी है, इनकी सफारिश जरूरी है, या अब्दुल कादर जेलानी शैयन लिल्ला, या बहावल हक बेड़ा थक, ग्यारहवीं वाले आप पार लगाएं, अली मुश्किल कुशा तेरे सदके, पंचल पाक के सदके, हसन हुसैन के सदके, फला के सदके, फला के सदके। सोचो जिनको तुम पुकार रहे हो एक अल्लाह अज़्ज़ा वजल के अलावा, क्या ये हर किसी की पुकार सुन लेते हैं? सवाल गौर कीजिए, क्या ये हर किसी की पुकार सुन लेते हैं? हाय हाय, अगर 10 बंदे इकट्ठे जाएं और एक बंदे को 10 मिलके अपनी कहानी सुनाना चाहें, वो कहानी सुन सकेगा? नहीं। वो उनकी बात सुन सकेगा? नहीं। 10 बंदे इकट्ठे पुकार रहे हैं, पंचन पाक, बाबा जी, पीर जी, शेख जी, इमाम जी, नबी जी, वली जी, अली जी, क्या वो 10 बंदों की बात सुन सकते हैं? नहीं सुन सकते। और मेरा अल्लाह कायनात सारी मिलकर पुकारे, उस अल्लाह की ताकत और कुव्वत और समात ऐसी है सारे पुकारते रहे एक ही वक्त में, अल्लाह सबकी सुनता भी है, देता भी है, अता भी करता है। बताओ गैर अल्लाह को पुकारने वालों, पीर साहब अगर लाहौर के हैं, उन्हें पंजाबी आती है, मांगने वाला पठान पहुंच जाता है, पीर साहब को अब ये पश्तों की ट्रांसलेशन करके कौन बताएगा? वो अल्लाह है, उसको दुनिया की किसी जुबान में पुकारो, उस अल्लाह पर किसी की बात समझने में कोई मुश्किल। वो खालिक है जुबानों का, वो मालिक है। पूरी दुनिया पुकारे, मुख्तलिफ जुबानों में पुकारे, पीर तो एक ही जुबान जानता है या 2-3 जानता होगा। इसको भी छोड़ो, जिनको तुमने सफारशी बना रखा है, अगर उसकी कब्र पे कोई गूंगा चला जाए, वो चला जाए जिसकी जुबान काम नहीं करती, अब वो दिल ही दिल में पुकार रहा है, दिल की फरियादों को जानने वाला अल्लाह के अलावा और कौन है? अल्लाह के अलावा और कोई नहीं। वो अल्लाह है जो दूर से सुनता है, जो नजदीक से सुनता है। पीर साहब को सुनाने के लिए उसकी गद्दी पे हाजिर होना पड़ता है, उसको 10 मील की बात, 10 मील तो बहुत दूर है, दीवार के पीछे की बात भी समझ नहीं आती। और मेरा अल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, काली चींटी है, काली रात है, काले पहाड़ की जड़ में चल रही है, उस चलती हुई चींटी को अल्लाह अपने अरश पे होते हुए देखता भी है, उसका रिजक उसको देता भी है। सोचिए, सोचिए जरा इन दलीलों को सामने रखकर, उस अल्लाह को भूल जाने वालों, उस अल्लाह को पुकारिए, उस अल्लाह को आवाज दीजिए। ये सारे दराए सुनेगा, ए भाभी ने इन्हें नहीं मानना, बाबा आदम नहीं जन्नत तो निकले सन, जन्नत से बाबा आदम निकाले गए,
بڑے سالوں سال روتے رہے، ان کی فریاد نہیں سنی گی۔ آخر انہوں نے کہا واسطہ ہے محمد الرسول اللہ کا، اللہ میری پکار سن لے۔ اللہ نے کہا تجھے کیا پتا محمد کا؟ کہا پتا نہیں، جب جنت سے نکل رہا تھا تیرے عرش کے نیچے لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اللہ نے کہا بالکل ٹھیک ہے آدم، بالکل ٹھیک ہے، اس کے واسطے سے جو پکارے گا اسے میں خالی نہیں موڑ سکتا۔ دیکھا آپ نے، بابا آدم کی نجات رسول اللہ کا واسطہ دیا تو ہوئی، اس کے بغیر نہیں ہو سکتی تھی۔ اب اس مولوی سے پوچھو جو یہ کہتا ہے کہ حضرت یہ ہے کہاں، یہ کس کتاب میں ہے، یہ کس حدیث کا حوالہ ہے؟ ہمیں تو قرآن بتاتا ہے فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے سوال کرتے رہے، معافیے مانگتے رہے، یہاں تک کہ اللہ سے آدم نے کچھ دعائیں سیکھ لی، کچھ کلمات سیکھ لیے، وہ دعائیں مانگی، وہ کلمات کہے، اللہ عز و جل نے ان کلمات کو سن کر اپنے بندے کی توبہ قبول کی اور اس بندے کو معاف کر دیا۔ اور وہ کلمات قرآن ہمیں بتاتا ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ مولوی کہتا ہے واسطہ دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، قرآن کہتا ہے کہ نہیں واسطہ نہیں دیا بلکہ رب سے یہ دعائیں سیکھی۔ کس کی بات مانی جائے، قرآن کو سچا کہیں گے یا مولوی کی بات کو سچا کہیں گے؟ پوری کائنات جھوٹ بول سکتی ہے، رب کے کلام میں کوئی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ قرآن کہتا ہے آدم نے اپنے رب سے دعائیں سیکھی، وہ دعائیں پڑھتے گئے، رب ان کی معافی کو قبول کر کے معاف کرتا گیا۔ کہا جی آپ نہیں مانتے، آپ نہیں مانتے، یہ نبی کے واسطے وسیلے بڑے ضروری ہیں۔ اچھا بھائی اگر ضروری ہیں تو قرآن میں کسی ایک نبی کی دعا، قرآن میں کسی ایک نبی کی دعا کسی کے واسطے اور وسیلے سے ہمیں بھی پڑھا دو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ایک صحابی کی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہمیں بھی دکھا دو۔ جو واسطہ جائز ہے وہ بھی سن لیجئے، اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، اللہ کو اللہ کے ناموں کا واسطہ دے کر پکاریے۔ اے اللہ تو رحمان ہے، رحمان ہونے کا واسطہ ہم پر رحم فرما۔ اے اللہ تو غفور ہے، تجھے اسی صفت کا واسطہ ہے، ہمیں معاف کر دے۔ اللہ تو رزاق ہے، رزاق ہونے کا واسطہ ہمیں رزق وسیع دے دے۔ اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، اللہ کو ان ناموں کا واسطہ دے کر پکارو، جائز ہے۔ دوسرا واسطہ، کسی نیک بزرگ سے دعائیں کروائی جائیں، زندہ نیک بزرگ سے دعائیں کروائی جائیں۔ کیا مطلب بزرگ کا؟ جو قرآن و حدیث پہ چلنے والا ہو، جس کی زندگی بولتا ہوا اسلام ہو۔ وہ بزرگ بزرگ نہیں ہوا کرتے جن کا سر سے لے کر پاؤں تک ہر چیز ہی ننگی ہوتی ہے، بڑی بڑی مونچھیں، بڑے ہوئے بال، گندگی اور بدبو، ننگا ننگ منگ تلنگ جا رہا ہے۔ انہیں کچھ نہیں کہنا، یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے، مجذوب ہیں، یہ انہوں کچھ نہیں کہنا۔ سر سے ٹوپی اتار دو تو تم گستاخ ہو، تمہاری نماز نہیں ہوتی۔ سر سے ٹوپی اتار کے سر ننگا کرو گے، وہابی ہو، گستاخ ہو، بد مذہب ہو، آپ کی نماز نہیں ہوتی۔ اور اگر سارا کچھ اتار دو، اب آپ رجسٹرڈ ولی ہو، کنفرم مور لگی ہوئی ہے، اب کوئی گستاخی نہیں۔ صرف سر ننگا کرو گے تو بڑے گستاخ، اور ہر چیز ننگی کر لو گے تو بس پہنچ گئے، ایک دھکا آخری لگے گا اور سیدھے جہنم میں۔ یہ بزرگ بزرگ نہیں ہے۔ بزرگ کون ہوتے ہیں؟ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلے۔ زندہ بزرگ، اللہ کا ولی، نماز پڑھنے والا، روزہ رکھنے والا، قرآن کا قاری، قرآن کا حافظ، راتوں کو قیام کرنے والا، وہ بزرگ نہیں ہوتا۔ ہمیں یاد ہے لاہور میں ایک دفعہ ایک علاقے میں درس دینے کے لیے گئے، درس کے بعد ہمارے جو ساتھی نیچے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا حضرت آپ کے لیے کھانا الگ پکا ہوا ہے۔ میں نے کہا نہیں، اپنے بھائیوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا۔ میں نیچے سب کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے لگ گیا۔ ایک بریلوی مولوی صاحب، مولوی تو نہیں تھے، بہرحال دیندار آدمی تھا، بریلوی تھا، وہ بیٹھا ہوا پاس ہی۔ اس نے، جس صاحب نے ہمارا درس کروایا، اس سے اسپیشل پوچھا، یار یہ واقعی سید ہے؟ اس نے کہا جی بالکل، یہ کنفرم سید ہیں، ہمارے شاہ صاحب ہیں، زیدی ہیں۔ پھر اس نے اپنے پیر کو اتنی بڑی گالی نکالی، کہنے لگا وہ جدو آندا ہے نا
एक हफ्ता साल पिछों साढ़े घर रहिंदा है, असी सारे जी जमीन ते सोने हैं, पीर जी चरपाई ते सोंदे हैं। कि जब तक हमारे घर पीर साहब रहते हैं तो हमें आर्डर है कि तुमने चारपाई पे नहीं बैठना, वरना गुस्ताखी हो जाएगी। शाह जी चारपाई पे सोते हैं और मुरीद जमीन पे सोता है। पीर का घर तो मुजयन है बिजली के कुमकुमों से, मुरीद को मुयसर नहीं मट्टी का दिया भी। और जब एक हफ्ता रहने के बाद मर्द भी खिदमतें करती हैं, औरतें भी खिदमतें करती हैं, जाते हुए पीर जिस पे दिल आता है उसको भगा के भी ले जाता है। फिर सुबह अखबार में खबर लगती है, ये पीर जेली था, ये पीर जाली था। जो गैरों के घर में हफ्ते हफ्ते गुजारते हैं वो एक नंबर कभी हो सकते, एक नंबर पीर, सच्चा और खालिस पीर। मुरीद दूध का प्याला लाया, नबी के हुजरे में दिया, कहा आका पता लगा है कई दिनों से भूख है, आपने कुछ नहीं खाया पिया, ये चुपके चुपके लाया हूं, पी लीजिए, किसी को इतला ना हो, ये है पीर। तुम्हें तुम्हारे लसूड़ी शाह मुबारक, हमें मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक, तुम्हें तुम्हारे मुबारक। जो माल लूटने वाले, इज्जत का जनाजा निकालने वाले, अल्लाह के नबी दूध का प्याला लेके अपने मुरीदों में आ गए। कहा अबू हुरैरा, अबू हुरैरा कहते हैं मैं कई दिन का भूखा था, मैंने कहा लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहा ये दूध का प्याला लो और मुहम्मद के सारे मुरीदों को पिला कर आओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक एक को पिलाया, सबने पेट भर के पी लिया, आखिर में अबू हुरैरा बचे। कहा अबू हुरैरा अब तू बचा है या तेरा सरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह बचा है? अबू हुरैरा मैं नहीं पीता, पहले तू पी ले। अबू हुरैरा कहते हैं मैंने पिया, आका ने कहा और पी, मैंने और पिया, आका ने कहा और पी, मैंने और पिया। कहा आका अब तो दूध यहां तक पहुंच चुका है, यहां तक पहुंच चुका है, सबका झूठा मोहम्मद रसूलुल्लाह ने पिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पीर नहीं, ये इज्जतों के लुटेरे हैं जो रातों को आकर मुरीदों के घरों में गुजारते हैं। पीर कैसा हुआ करता है, प्याला मुरीद हुजरे में देकर गया, लेकिन पीर ने पहले मुरीदों को पिलाया, सबका झूठा खुद पिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कोई अल्लाह का वली हो, जिंदा हो, उससे दुआ करवाइए, अल्लाह उस दुआ को कबूल करके इंसानों के गुनाहों को माफ कर देता है, रहमत कर देता। दलील इसकी क्या है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जुमे का खुतबा इरशाद फरमा रहे, एक देहाती मुसलमान दाखिल हुआ, कहने लगा अल्लाह के नबी हलाक हो गए, बारिश नहीं हो रही। अल्लाह के नबी ने वहीं अपने हाथों को बुलंद किया, अल्लाह से मांगना शुरू कर दिया। अभी हाथ नीचे नहीं हुए थे, सहाबी फरमाते हैं अभी हाथ नीचे नहीं हुए थे, दाढ़ी के पानी के कतरे मेरे नबी की दाढ़ियों से नीचे गिर रहे थे, नबी की दाढ़ी के बालों से पानी के कतरे गिर रहे। अगला हफ्ता हुआ, एक और आराबी आया, या वही आराबी आया, कहने लगा अल्लाह के नबी बर्बाद हो गए, इतनी बारिश हो गई, रास्ते ही सारे बंद हो गए, जानवर मरने लग गए, कच्चे घर गिरने लग गए। आका ने फिर हाथ उठा दिए, फिर दुआएं की, हाथ से इशारा करते, आका जिधर इशारा करते अल्लाह बादलों को फाड़ कर वहां से सूरज को निकाल देता, और मेरे नबी फौत हो गए, मेरे नबी दुनिया को छोड़ के चले गए। ज़माना अमीरुल मोमिनीन उमर इब्ने खत्ताब का आया रज़ी अल्लाहु अन्हु वर्दा, फिर कहत पड़ गया, फिर बारिश की जरूरत। सुनो, जीतेगा भी जीतेगा, शेर हमारा जीतेगा, हसन के सदके जीतेगा, हुसैन के सदके जीतेगा, अली के सदके जीतेगा, पंचन पाक के सदके जीतेगा, फलां के सदके जीतेगा। ये सदके, ये वास्ते, ये वसीले अगर जायज होते, ये उमर इब्ने खत्ताब का दौर है, बारिश नहीं हो रही, मेरे नबी के चचा को लेकर आते हैं, अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह जब तक नबी जिंदा थे वो दुआ करते रहे, अब वो चले गए, हम इनको लेकर आए हैं, ये हमारे लिए दुआ करेंगे। अगर मुर्दों का वास्ता और वसीला देना जायज होता तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के शागिर्द सहाबी रसूल खलीफा थानी ये कहते, अल्लाह वास्ता इस कब्र वाले नबी का जो कब्र में सोया हुआ हमें मानिश दे दे,
कहा नहीं, इस जिंदा को लेकर आए हैं, यह दुआ करेगा इसकी सुन के हम पे बारिश बरसा दे। इल्म में बड़ा है, अमल में बड़ा है, बुजुर्गी में बड़ा है। यह दूसरा वास्ता, जिंदा बुजुर्गों से दुआ करवाइए। तीसरा वास्ता, तीसरा वसीला, अपने नेक अमाल रब के दरबार में पेश कीजिए, अपने नेक अमाल। और दलील मेरे नबी की हदीस है, तीन आदमी हैं गुजर रहे, बारिश शुरू हो गई, सामने गार नजर आई, गार में छुप गए, ऊपर से पत्थर ने आकर गार के दरवाजे को बंद कर दिया। अब तीनों अंदर हैं, गार का दरवाजा बंद है, ना कोई आवाज सुनने वाला, ना कोई चीख सुनने वाला, पत्थर इतना बड़ा है कि धक्का दे के भी नहीं हिला सकते। एक कहता है अपने अपने अमलों को अल्लाह के दरबार में पेश करो, अपने अपने अमलों को अल्लाह के दरबार में पेश करो। एक ने अपना अमल पेश किया, अल्लाह मैं अपनी माँ बाप की खिदमत किया करता था, एक रात लेट हो गया, पहले दूध उन्हें देता फिर बच्चों को देता, माँ बाप सो गए, मैंने बच्चों को पहले ना दिया, माँ बाप को ना उठाया, सारी रात उनके सरहाने पे दूध लेकर खड़ा रहा, अगर तेरी रजा मकसूद थी अल्लाह इस पत्थर को हटा दे। पत्थर थोड़ा सा हिला, दूसरे ने अपना वाकया पेश किया, तीसरे ने अपना वाकया पेश किया, इन तीनों ने अपने नेक अमाल का वास्ता दिया, पत्थर सामने से हट गया और ये निकल गए। ये तीन वास्ते और वसीले जायज हैं, अल्लाह के नामों का सिफतों का वास्ता, नेक बुजुर्ग से जिंदा से दुआ करवाना, अपने अमाल अल्लाह के दरबार में पेश करना, और इसके अलावा मुर्दों का वास्ता, मरे हुओं का वास्ता, पीरों और फकीरों का वास्ता, बुजुर्गों और औलिया का वास्ता, ये अल्लाह की शरीयत में जायज नहीं है, ये अल्लाह के दीन की तालीम नहीं है। क्यों? वास्ता उसका दिया जाता है, आप कहीं ऑफिसर लगे हुए, मेरा काम आपके पास अड़ जाता है, आपका दिल चाहता है इसका काम नहीं करना, मैं आपके वालिद साहब का फोन करवा दूं, अब करोगे नहीं करोगे? मजबूर होकर, बाप का डर है, आपकी बेगम का फोन आ जाए अब भी करोगे? उसके प्यार में मजबूर हो, एक तरफ डर है और एक तरफ प्यार है, या प्यार में मजबूर होकर बात माननी पड़ती है, या किसी के खौफ से मजबूर होकर बात माननी पड़ती है। मेरा अल्लाह किसी से डरता, मेरा अल्लाह किसी से नहीं डरता। नंबर दो, अल्लाह किसी के प्यार में ऐसा मजबूर नहीं कि अपने निजाम को बदल दे, और उसका निजाम है इन्नहु मैं युशरक बिल्लाह, जो भी अल्लाह के साथ शिर्क करेगा, नूर मिन नूरिल्लाह कहकर, जो भी अल्लाह के साथ शिर्क करेगा, या अली मदद कहकर, या रसूलुल्लाह मदद कहकर, जो भी अल्लाह के साथ शिर्क करे, अल्लाह को भी सजदा करे, कब्र पे भी सजदा करे, अल्लाह के सामने भी रोए और अल्लाह को पुकारे, अल्लाह को मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझे, और किसी और को भी ये तमाम सिफतें देता रहे, ये शिर्क कर रहा है। अब इस मुशरिक के बारे में अल्लाह का निजाम, अल्लाह का कानून क्या है? अल्लाह ने मुशरिक को कभी माफ नहीं करना, और अगर फिर भी नहीं मानते, फिर जाओ, चैलेंज है, अल्लाह के कुरान को लेकर आओ। कुरान में जितनी दुआएं अल्लाह ने अपने बंदों को सिखाई है, उसमें से कोई एक दुआ तो पंचम पाक के वास्ते की दिखा दो। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस लेकर आओ, कोई एक हदीस हमारे सामने रख दो, अल्लाह के नबी ने कहा हो जब मैं फौत हो जाऊं, मेरे मरने के बाद मेरी कब्र पे आना, मेरा वास्ता वसीला देना, मेरे सदके से दुआ करना, अल्लाह माफ कर देगा, कोई एक हदीस दिखा दो। आइए हम आपको कुरान की दुआएं हम आपके सामने पेश करते हैं। अहले ईमान अपने अल्लाह से कलाम करते हुए, दुआएं मांगते हुए, सवाल करते हुए क्या कहा करते हैं? रब्बना आमन्ना बिमा अंजलता, ए अल्लाह हम ईमान लेकर आए जो तूने हम पे नाजिल किया था, जो तूने अपने रसूलों के जरिए हम तक वही की, हम उस पर ईमान ले आए। वत्तबअन रसूल, तेरे रसूलों की बात मानते रहे। दो चीजें वसीला बन रही हैं, ईमान और नेक अमल। अब अल्लाह दुआ किया है इनका वास्ता वसीला देकर, मांगते क्या है? फक्तुबना मा शाहिदीन, ए अल्लाह हमको मानने वालों में शुमार कर ले। दूसरी दुआ सुनिए, रब्बना इन्ना समयना मुनादी युनादी लिल ईमान अन आमिनू बिरब्बिकुम
आमन्ना। ए अल्लाह, हमने एक पुकारने वाले की पुकार सुनी थी, हमने मुनादी करने वाले की मुनादी सुनी, जो ईमान की तरह बुला रहा था, जो तौहीद की तरह बुला रहा था। उसका वादा क्या था? अन आमिनू बिरब्बिकुम, अल्लाह को मुश्किल कुशा मानो, अल्लाह को हाजत रवा मानो, अल्लाह को गौसे आजम मानो, अल्लाह को मुख्तियार कुल मानो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से डरो, अल्लाह के सामने फरियादें करो। वो गरीब नवाज, वो बंदा नवाज, वो बंदा परवर, वो अता करने वाला, वो दाता, वो गंज बख्श, वो मुश्किल कुशा, वो हाजत रवा। अल्लाह, हमने ये मुनादी सुनी, फआमन्ना। अल्लाह, हम इस ईमान पर, इस अकीदे की दावत को तस्लीम कर गए, ईमान ले आए। रब्बना फग़फिर लना ज़ुनूबना वकफ़िर अन्ना सय्यातिना। अल्लाह, अब इस ईमान को, इस तौहीद को तेरे दरबार में वास्ता बनाकर सवाल क्या करते हैं? अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमारी खताओं को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमें मौत दे तो उन लोगों के साथ इकट्ठा करना जो तेरे पसंदीदा लोग हैं। रब्बाना वातिना मा वअतना अला रुसुलिक। अल्लाह, हमने तेरे नबियों की दावत को सुना, ईमान लाए, अब जो जो वादा तूने हमसे अपने नबियों के जरिए किया था, अल्लाह वो हमें अता कर दे, और क़यामत के दिन हमें जलील ना करना। ये नेक आमाल हैं, ये ईमान का वास्ता, ये अकीदे का वास्ता, ये तौहीद का वसीला और अपने नेक आमाल का वसीला, ये अल्लाह की तरफ देना जायज़ है। इसके जरिए अल्लाह को पुकारिए। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमारी सियाहकारियों को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमें ज़िंदा रखे, ईमान पे रखे, अल्लाह हमें मौत दे तौहीद पे दे, अल्लाह इस हाल में हमें पुकारे, अल्लाह हमसे राज़ी हो, हम अपने अल्लाह से राज़ी हों। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम।